हे एक्सक्यूज मी, आप हमारी एक फ़ोटो क्लिक करेंगे प्लीज़? हाँ बिल्कुल। थैंक यू। थैंक यू। क्या मैं तुम्हारी भी फोटो क्लिक करूं? हाँ बिल्कुल। थोड़ा पास आइए। ओके। थैंक यू। थैंक थैंक यू। यू। मुझे दिखाओ। मैं तुम्हें भेज दूंगा। मैं अब उस टाइम से स्टेशन जाऊंगा। ओह, ओके। तो तुम चलो। तो अपना ध्यान रखना। ओके, तुम भी। ये ट्रैम सही होना चाहिए, जिसे पढ़ने के लिए इलेक्ट्रिक बोर्ड लगा हो। इस बार कोई स्टॉप ना मिस हो। सुनो, आगे सीट खाली है, जल्दी चलो। यहाँ। तुम्हें देर नहीं हो जाएगी अपनी ट्रेन के लिए? मुझे लगा तुम कुछ मिस ना कर दो। इस ट्रैम में इलेक्ट्रिक बोर्ड है तो प्रॉब्लम नहीं होगी। तुम अगले स्टॉप पर उतर सकते हो, वरना तुम्हें देर हो जाएगी। कल जब अगला स्टेशन आने वाला है, उतरने के लिए तैयार। जल्दी स्टार्ट हो गई। पहुँच के मैसेज कर देना। तुम पहुँच कर मैसेज कर देना। ओके। हाँ, हेलो। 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 हेलो, देखो सिग्नल नहीं है, मैं बाद में कॉल करती हूँ।
हेलो। हेलो भाई। आवाज़ आ रही है? सुन रहा हूँ। तुम्हारी ट्रेनिंग कैसे चल रही है? मैंने सुना तुम 2 दिन से ट्रेनिंग पढ़ने गई हो। क्यों? ये तुम्हारा पहला इंटरनेशनल गेम है। ये बहुत ज़रूरी है। समझ में आया तुम्हें? हाँ समझ गई, वो तो बस शुरू में हुआ, अब मैं रोज़ प्रैक्टिस करती हूँ। तुम जानती हो ना मुझे किससे नफरत है। पता है आपको एक्सक्यूजेस पसंद नहीं। तो एक्सक्यूजेस पर नहीं, ट्रेनिंग पर ध्यान दो। अगर दोबारा मैंने ऐसा कुछ सुना तो सीधा मैं तुम्हारे घर पर मिलूंगा। हाँ? नहीं नहीं, आप बहुत बिजी हैं ना, मतलब मेरी वजह से आप अपना काम छोड़कर यहाँ मत आना। ठीक है, मेहनत करो। क्या वो सच में आ जाएंगे? उन्हें तो अभी बहुत काम है, वो नहीं आ पाएंगे। अगर ऐसे ही पड़ा रहा तो जंग लग जाएगा। पर किसी के सामान को हाथ नहीं लगाना चाहिए।